अरे बच्चों, हम तो जम्बू कार को लेके जंगल जा रहे थे। और देखो बच्चों, हमारी जम्बू कार को रास्ते में ये क्या मिला। देखो बच्चों, ये तो टायरों की लाइन है। ये टायरों की लाइन यहाँ जंगल में क्या कर रही है बच्चों। देखो कितने बड़े बड़े टायर हैं। और देखो बच्चों, यहाँ पर तो काफी सारे टायर हैं। अब ये टायर किसके होंगे बच्चों। तो यहाँ जंगल में तो बच्चों कोई है नहीं। अब इन टायरों का क्या होगा। अब बच्चों, हम ऐसा करते हैं, इन टायरों को अपनी जम्बू कार में रख लेते हैं। तो सबसे पहले बच्चों, हम ये जो बड़े बड़े टायर हैं ना, इन्हें उठा के अपनी जम्बू कार में रख लेते हैं। तो यहाँ हम इन जम्बू कार में इन टायरों को ऐसे रख लेंगे। अब हम जो बचे हुए टायर हैं बच्चों, इनको भी हम अपनी जम्बू कार में रख लेते हैं। इसको भी उठाते हैं और इसको हम यहाँ टिका देते हैं। और हम अपने जो और टायर बचे हैं, इनको भी उठाते हैं बच्चों, और इनको भी हम अपनी जम्बू कार में रख लेते हैं। देखो बच्चों, हमने सारे टायर की जो लाइन थी ना, उसको अपनी जम्बू कार में रख लिया है। अब जम्बू कार को लेके हम आगे जंगल में चलेंगे, देखते हैं कि ये टायर किसके हैं। ठीक है बच्चों, तो चलो बच्चों, हम जंगल चलते हैं। अरे बच्चों देखो, हम तो अपनी जम्बू कार को लेके थोड़ा सा ही अंदर और जंगल में आए थे। और देखो बच्चों, अब हमें रास्ते में यहाँ पर क्या मिला। देखो बच्चों, ये तो जॉन डियर ट्रैक्टर है। और बच्चों देखो, ये जो जॉन डियर ट्रैक्टर है ना, इसमें तो टायर भी नहीं है बच्चों। और ये ट्रॉली में भी टायर नहीं है। तो बच्चों, ये जो ट्रैक्टर और ट्रॉली है, इनके टायर लगता है ये निकल गए होंगे। इस वजह से ये जो ट्रैक्टर है यहाँ पर पलट गया है। तो बच्चों, अब इस ट्रैक्टर का हम क्या करें। इसके टायर तो हमने अपनी जम्बू कार में रख लिए हैं। देखो, अब यहाँ पर हमारे ट्रैक्टर को रखने की जगह तो हमारे जम्बू कार में है नहीं। तो अब हम इस ट्रैक्टर का क्या करें बच्चों, क्योंकि ये जम्बू कार में तो ट्रैक्टर जा नहीं पाएगा। तो ऐसा करते हैं बच्चों, हम अपने ड्राइवर को कॉल कर देते हैं। हमारा ड्राइवर आएगा और ये जो ट्रैक्टर है, इसको ट्रक में लोड करके अपने गैरेज में ले जाके रख देगा। ठीक है बच्चों, तो हम जल्दी से अपने ड्राइवर को कॉल कर देते हैं, जिससे ड्राइवर आए और ये जहाँ पर जो ट्रैक्टर डला है, इसको हमारी गैरेज में ले जाके रख दे। ठीक है बच्चों। तो देखो बच्चों, हमारा ड्राइवर आया और जो हमारा ट्रैक्टर था उसको लोड करके ट्रक में ले जा चुका है। अब हम भी चलते हैं अपनी जम्बू कार को लेके। तो चलो ड्राइवर। अरे बच्चों देखो, हम तो अपनी जम्बू कार को लेके जंगल में थोड़ा सा ही अंदर और आए थे। और अब देखो, ये रास्ते में हमें क्या देखने को मिला। अरे बच्चों देखो, ये तो हिटैची है। और ये जो हिटैची है, इसके आगे का बकेट तो टूट गया है, जो यहाँ पर पड़ा है बच्चों। अब ये जो बच्चों हिटैची है, इसका ये जो बकेट है, ये कैसे टूटा होगा। तो बच्चों, हो सकता है ये हिटैची यहाँ पर मिट्टी भरने आई हो, और मिट्टी भरते भरते इसका बकेट टूट गया हो। तो अब बच्चों, हम क्या करें। ये हिटैची जंगल में यहाँ है और कोई यहाँ है ही नहीं है। अब इसका क्या होगा। अब ये हमारी जम्बू कार पे तो बनेगी नहीं। अब बच्चों, इसको हम अपने साथ कैसे लेके जाएं।
तो बच्चों बताओ आप लोग अब हम क्या करें। तो बच्चों हम ऐसा करते हैं, अपने ड्राइवर को कॉल करके बोल देते हैं, ड्राइवर आएगा हमारा और हिटैची को ले जाके अपनी गैरेज में रख देगा। ठीक है बच्चों, तो हम कॉल कर देते हैं जल्दी से। ओके बच्चों, तो देखो बच्चों हमारा ड्राइवर आया और हमारी हिटैची को लेके जा चुका है। तो बच्चों अब हम भी चलते हैं, चलो ड्राइवर हम भी जंगल चलते हैं जल्दी से। अरे बच्चों देखो, ये क्या हुआ बच्चों, हम तो अपनी जम्बू कार को जंगल में लेके आ ही रहे थे। ये देखो रास्ते में हमें क्या मिला बच्चों, ये कौन सा खिलौना है बच्चों। तो जल्दी से हम इसे देखते हैं बच्चों। अरे बच्चों ये तो मिनी ट्रक है। ये मिनी ट्रक बच्चों जंगल में क्या कर रहा है। लगता है बच्चों ये यहाँ पर रास्ते में जा रहा होगा और पलट गया। और तो बच्चों ये इसका अब हम क्या करें। ऐसा करते हैं बच्चों, इसको हम अपने जम्बू कार में यहाँ पर रख लेते हैं। देखो बच्चों हमने मिनी ट्रक को अपनी जम्बू कार में लोड कर लिया है। अब देखो बच्चों यहाँ पे ना एक मॉन्स्टर कार भी है। देखो बच्चों ये जो मॉन्स्टर कार है ना कैसी है, तो हम इसे भी यहाँ पर देखते हैं जल्दी से। देखो कितनी प्यारी मॉन्स्टर कार है, अच्छी मॉन्स्टर कार है ना बच्चों। देखो और कितने बड़े बड़े टायर हैं इसके। क्या आप लोगों को ये मॉन्स्टर कार कैसी लग रही है बच्चों। आप लोग जल्दी से बताओ हमें, ये मॉन्स्टर कार प्यारी लग रही है ना। आप लोगों को ऐसी मॉन्स्टर कार चाहिए तो बताना। तो बच्चों ये जो मॉन्स्टर कार है हमारी जम्बू कार में तो बनेगी नहीं, तो अब हम क्या करें बच्चों इस मॉन्स्टर कार का। तो ऐसा करते हैं, अपने ड्राइवर को बुलाते हैं और हमारा ड्राइवर आके ये जो मॉन्स्टर कार है इसको लोड करके ले जाएगा ट्रक में और हमारी गैरेज में रख देगा। ठीक है बच्चों, तो देखो बच्चों हमारा ड्राइवर आया और हमारी मॉन्स्टर कार को लेके जा चुका है। उसने हमारी मॉन्स्टर कार को गैरेज में रख दिया होगा। तो हम भी अपनी जम्बू कार को लेके गैरेज चलते हैं और देखते हैं हमारे ड्राइवर है जो उसने हमारे सारे खिलौनों को अच्छे से हमारी गैरेज में पहुंचाया है या फिर नहीं। तो चलो ड्राइवर हम गैरेज चलते हैं। तो बच्चों देखो फाइनली हम यहाँ गैरेज में आ चुके हैं और हमारे ड्राइवर ने हमारे सारे खिलौने गैरेज में लाके रख दिए हैं। देखो हमारे सारे खिलौने यहाँ पर ड्राइवर ने अच्छे से रख दिए हैं। तो अब देखो बच्चों हम भी ना काफ़ी सारे खिलौने लेके आए हैं ना, कितने सारे यहाँ पर हम आइटम लेके आए हैं। तो इनको हम सबसे पहले अनलोड कर लेते हैं अपने जम्बो ट्रक को। तो यहाँ पर हम ट्रक को नीचे रख देते हैं और ये जो टायर है बच्चों इनको भी एक एक करके हम अपनी गैरेज में अच्छे से नीचे रख देते हैं। तो देखो बच्चों यहाँ पे हम एक एक करके सभी टायरों को नीचे उतार चुके हैं और देखो बच्चों आज हमें कितने सारे खिलौने मिले और हम जम्बू कार में कितने सारे चीज़ें लोड करके लाए। तो अब बच्चों ये जो टायर है ना ये इस मिनी ट्रैक्टर और ट्रॉली के हैं, तो हम जल्दी से अपने मैकेनिक से बोल के ये जो टायर है अपने मिनी ट्रैक्टर में लगवा देते हैं। तो जल्दी से हम अपने मैकेनिक भाई को कॉल कर देते हैं और उनको बता देते हैं ये जो टायर है ये इस ट्रैक्टर में लगने हैं। तो देखो बच्चों हमारे जो मैकेनिक दादा हैं उन्होंने हमारे मिनी ट्रैक्टर में टायरों को कितने अच्छे से लगा दिया है और अब हमारा मिनी ट्रैक्टर भी बच्चों कितना प्यारा लग रहा है। आप लोगों को अपना मिनी ट्रैक्टर बच्चों कैसा लग रहा है आप लोग हमें बताना, ठीक है बच्चों। और बच्चों देखो अब हमारी ये जो हिटैची थी ना इसका ये बकेट टूटा हुआ मिला था हमें, तो हम अपने मैकेनिक दादा से बोल के ये जो हिटैची है इसका जो यहाँ पर बकेट है इसको भी हम लगवा देते हैं। ओके बच्चों देखो यहाँ पर हमारे मैकेनिक दादा ने
हिटैची के बकेट को कितने अच्छे तरीके से लगा दिया है। तो अब हमारी यहाँ पर हिटैची भी अच्छे से तैयार हो गई है और देखो कितनी प्यारी हिटैची लग रही है। आप लोगों को बच्चों हमारी कैसी हिटैची लग रही है। और देखो बच्चों हमारे आज कितने सारे खिलौने मिले, आज हमें मिनी ट्रैक्टर भी मिला। तो आप लोगों को आज का वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा ना? अब हम फिर मिलते हैं। बाय बच्चों, लव यू।